आज तो मैं इसके जूते इसके हाथों से ही कटवाऊंगा। अरे भाई सुन ना, अबे क्या हुआ, एक बार मेरे चाकू को पकड़ो ना और ये लो जरा मेरा जूता काट दो तो। इस चाकू से इस जूते को काटू क्या? हाँ भाई चलो ठीक है, भले लोगों की मदद करनी चाहिए। नो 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 नो। ये लो फाइनली तुम्हारा जूता कट गया। थैंक यू भाई, अब मैं चलता हूँ। अभी अपना आधा जूता तो लेता जा। चलो रहने दो, मेरा क्या जाएगा। अरे वाह भाई क्या मस्त खेला तूने, आज तो मजा आ गया। लगता है ठंडी बढ़ गई है भाई, एक काम करो तुम लोग खेलो, मैं चलता हूँ। अच्छा ठीक है भाई, तू आराम से जा, हम लोग भी आ रहे हैं। अरे मेरा जूता अचानक इतना छोटा क्यों लग रहा है? चलो कोई बात नहीं, पहले पहन के देखता हूँ। बाप रे, वो कमीना तो मेरा ही जूता कटवा दिया।